हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल हेल्पी नेहा। अगर आपके बच्चे की एज 1 से 5 साल के बीच है और आप उसको अभी ये समझते हो कि मेरा बच्चा बहुत छोटा है, ये बच्चा थोड़ा बड़ा होगा तब इसको सिखाऊंगा, तो आप बिल्कुल गलत सोचते हो। क्योंकि रिसर्च के अकॉर्डिंग 5 साल तक के बच्चे का जो ब्रेन होता है फुली डेवलप्ड हो चुका होता है। इस टाइम अगर आप उसको कुछ भी सिखाओगे या कुछ भी पढ़ाओगे, कुछ भी नई चीज उसको इंट्रोड्यूस करोगे, तो उसके ब्रेन में लॉन्ग टर्म मेमोरी में वो एज इट इज रहेगा और आगे चल के बच्चा उसी फील्ड में बहुत ही अच्छा करेगा।